Father. Yes, it's the love of صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مغتنمين فإن من جودك الدنيا ضرتها ومن علومك علم الله والقلم يا أكرم الخلق ما لمن نلوذ به سواك عند حلول الحادث الأمني إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله کر اہتمام بھی ایمان کی روشنی کے لیے کر اہتمام بھی ایمان کی روشنی کے لیے درود شرط ہے ذکر محمدی کے لیے ٹھیک ہے اس آپ کی سبحان اللہ کی گونج آئی ہے اسی طرح درود پاک کی بھی آنی چاہیے بس حضرت ہمیشہ اس بات کو یاد رکھنا کہ آج ہم کلینوں پہ بیٹھ کے پڑھ رہے ہیں ٹھیک ہے تو ہم سے وہ بھی نہیں صحیح پڑھا جاتا قربان جائیں حضرت بلال پر جنہوں میں کوئلوں پہ لیٹ کے بھی پڑھا جاتا ہمیشہ یاد رکھا کرے جب بھی پڑھنے کا موقع ملے نا یاد کر لیا وہ بھی تھے جنہوں نے تلواروں کے سائے کے نیچے بھی پڑھا اس لیے کوشش کریں حضرت جی کیوں ان کی بھوکوں میں جگانا پڑتا ہے ہمیں خود ہی جاگنے چاہیے کہ جب حضور نبی علیہ السلام کا نام آئے تو ہمارا انداز ایسا ہونا چاہیے کہ لگ پتہ جائے کہ پڑھنے والوں نے پڑھ دیا میں کہتا ہوں حضرت وہ بھی تو دور ہی تھا نا جب عشق و محبت کے یہ بھی انداز ہوا کرتے تھے کہ کسی نے اظہار کس طرح کیا عرض کرتے ہیں جی چاہتا ہے تحفے میں بھیجوں میں انہیں آنکھیں جی چاہتا ہے تحفے میں بھیجوں میں انہیں آنکھیں درشن کا تو درشن ہو نظر آنے کا نظر آنا ہے چلو حضرت جی میں کہتا ہوں کہ اس دور سے ہم گزر رہے ہیں اللہ ہمیں بھی آنکھیں بھیجنے کی توفیق دے لیکن کم از کم ہم درود پاک تو بھیجیں نا ٹھیک ہے اس لیے کوشش کیا کریں کہ جب بھی حضور نبی علیہ السلام درود پاک پڑھنے کی باری آئے تو ہمارا انداز بڑا محبت والا ہو ہمارے انداز میں عقیدت بھی ہو ہمارے انداز میں محبت بھی ہو ہمارے انداز میں ادب بھی ہو ٹھیک ہے نقیب کو کہنا نہ پڑے خطیب کو کہنا نہ پڑے پہلی بار اس طرح کا معاملہ ہو کہ خطیب کی بھی ایک دفعہ روح راضی ہو جائے واقعی پڑھا آج کسی نے ٹھیک ہے پڑھا کرو حضرت کریم اس تمام بھی ایمان کی روشنی کے لیے درود شرط ہے ذکر محمدی کے لیے اور پھر اس کے بعد دوسری بات ہے بھائی جڑا والے ہلو آپ ماشاءاللہ مبارک بات کے بھی مستحق ہو ٹھیک ہے کیونکہ یہ رنگ ہم نے جڑا والا میں دیکھے اللہ کرے یہ رنگ پورے پاکستان میں آیا کیونکہ حضرت ہونا ہی ہے وقت ہی یہ ہے ٹھیک ہے یہ کوئی سونے کا وقت تو نہیں ہے یہی تو وقت ہے حضرت
वो जिसके लिए अल्लाह हजरत फरमाते हैं वो सुहानी घड़ी, जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का चांद, तो सुहानी घड़ी सुबह 11 बजे नहीं है, यही वो सुहानी घड़ी है। तो अल्लाह का शुक्र है कि ये जड़ा वाला ये जो अहबाब हैं और ये जो आपकी बज़्म है, ये भाई ये सबकी मेहनतें हैं, काविशें हैं, और ये पाकिस्तान में आप ही का नसीब है। ठीक है, इधर तकरीबन सारे सुते थे ही नहीं सुले हैं, ये आप ही का नसीब है। ठीक है जी, अल्लाह आपको सलामत रखे, आपका ये रंग अल्लाह सलामत रखे। और मैं इन बच्चों को उधर भी कह रहा था, मैं कहता हूँ अल्लाह करे ये रंग पूरे पाकिस्तान में आ जाए। जागने का वक्त ही है क्योंकि ये तो विलादत बा सआदत का वक्त है, ये तो वो वक्त है जब जो है ना फजल होगा, यही तो वो वक्त है जब कर्म होगा। तो अल्लाह आप सबका आना, अल्लाह मेरा आना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, और अल्लाह इस महफिल में से किसी को भी खाली ना लौटाए। जो जो भी जो जो ख्वाहिशें जो जो अर्जियाँ लेके आए अल्लाह सब की कबूल फरमा दे। और बस थोड़ा सा यकीन होना चाहिए, बाकी सारा कुछ ही हो जाता है। आज सारा कुछ है, अगर कमी है तो थोड़ी यकीन की कमी है। आप बस दुआ फरमाया करें कि अल्लाह हमें यकीन की दौलत से माला माल फरमा दे। क्योंकि हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरी उम्मत की इब्तिदा की इस्लाह भी दो चीज़ों ने की थी, और आपने फरमाया मेरी उम्मत के आखिर की इस्लाह भी दो ही चीज़ें करेंगे। सहाबा अलैहिमुर रिदवान ने इसकी हुजूर वो क्या है, आपने फरमाया दुनिया से बेरगबती और यकीन। ठीक है, और दोनों की कमियाँ आ जाए, दोनों की कमी। ठीक है, दुआ किया करें अल्लाह हमें दोनों वाफर मकदार में अता फरमाए। खूब हज़रत अल्लाह का जिक्र किया करो, खूब हुज़ूर नबी अलैहिस्सलाम पे दुरूद पढ़ा करो। और मैं आपसे कहता हूँ हज़रत जी, अल्लाह हमें इस दौड़ से बचा ले, जिस दौड़ में हम लग गए ना, ये दौड़ किसी से ख़त्म नहीं हुई। हाँ जी, ये पैसे की दौड़, ये दुनिया की दौड़, ये किसी से ख़त्म नहीं हुई है। हाँ जी, ये हज़रत मौलाना रूम रहमतुल्लाहि ताला ने इसको हिकायत भी किया। आप फरमाते हैं कोई बुज़ुर्ग नमाज पढ़ने के लिए तशरीफ़ ले जा रहे थे, तो रास्ते में एक बच्चा मिल गया जो रो रहा था। तो आपने बच्चे को रोते देख कर उसके सर पर दस्ते शफकत रखा और उससे पूछने लगे भाई क्यों रो रहा है। वो कहता है जी मैं इसलिए रो रहा हूँ तो मेरा एक रुपया गुम हो गया। आपने फरमाया अगर मैं तुझे अपनी तरफ से एक रुपया दे दूँ तो खुश हो जाएगा। उसने अर्ज की जी हुजूर। आपने निकाल के एक रुपया दे दिया और नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद में तशरीफ ले गए। जब बाहर आए तो फिर रो रहा था। वो पूछा आप क्यों रो रहे हैं। पहले पूछा था तू कह रहा था रुपया गुम हो गया उसकी वजह से रो रहा हूँ, मैंने रुपया दे दिया तो खुश हो जा, अब क्यों रो रहे हैं। और कहता हुजूर इसलिए रो रहा हूँ जो गुम हो गया अगर वो भी होता तो फिर दो होने थे। आपने फरमाया अच्छा फिर अगर दो कर दूँ तो खुश है। उसने इसकी खुश हो, आपने दो कर दिए। देख आपको पता है सर्दियों में असर के बाद ही मगरिब है, वो मगरिब पढ़ने आए तो फिर रो रहा था। पूछा अब क्यों रो रहा है। वो कहता है जो गुम हो गया अगर वो भी होता तो तीन होने थे। आपने फरमाया फिर तीन कर दूँ खुश है। उसने कहा जी खुश, आपने तीन कर दिए। नमाज पढ़ के बाहर निकले तो फिर रो रहा था। आपने फरमाया अब क्यों रो रहे हैं। वो कहते जो गुम हो गया अगर वो भी होता तो चार होने थे। वहाँ फिर उन्होंने आप भर के कहा, आपने फरमाया हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने सच्ची फरमाया था इसको कब्र की मट्टी के अलावा कोई भी नहीं भर सकता। अरे ये नहीं भरा गया किसी से, बड़े बड़े चले गए भरा किसी का नहीं गया। बाज फकीरा किसे न मारिया, जालिम चोर अंदर दौ। बड़ा पाक वेला है, मैं अपने लिए भी दुआ करता हूँ आपके लिए भी करता हूँ, अल्लाह हमें इस रेस से निकाल ले और अल्लाह हमें अपने अपने और अपने महबूब की मोहब्बत अता फरमा। और क्योंकि मेरे पास वक्त जितना मुझे दिया गया है मैंने उसमें कुछ चार पांच मौजू समेटने हैं जी। और मैं आप सबसे गुजारिश करूँगा तकरीबन सारे बच्चे बैठे हुए थे किताबें पढ़ा करो, अपने इसलाफ को पढ़ो ताकि आपको पता चले कि हमारे इसलाफ का अंदाज़ मोहब्बत क्या था। आज मोहब्बत है लेकिन वो इसलाफ वाला अंदाज नहीं है। मोहब्बत है अल्लाह का शुक्र है, कूट भाई मोहब्बत है तो चार बजे जाग रहे हैं ना सारे। बस थोड़ा थोड़ा अंदाज इसलाफ वाला आना चाहिए। और मैं बस झलक दिखा के चलता जाऊंगा जो मैं दो चार मौजूद मैंने समेटनी। हजरत हारिस मुहाशमी बहुत बड़े बुजुर्ग हैं। अब फरमाते मुझे पता चला कि फलां जगह एक बुजुर्ग रहते हैं। अब फरमाते मैं उनकी ज्यारत के लिए गया। ठीक है जी, अब फरमाते जब मैं उनकी खिदमत में हाजिर हुआ ना तो क्या देखता हूँ कि हजरत ने एक प्याले में ना आटा घोला हुआ है और वो खा रहे हैं रसाला कुशारिया। तो एक होता ना जी बंदा खा रहा हो तो उसके चेहरे पर हुजनो मलाल हो, वो एक ही वक्ता पै गया आप पानी चाटा घोल के खाना। कहते नहीं, बड़े खुश हुरम, बड़े ज्यादा। मैं बड़ा हैरान हुआ,
यार ऐसी कौन सी आफत पड़ी कि पानी में आटा घोल के खाना पड़ेगा। बड़ा सोना वेला है। एक दिन मैंने भी ट्राई मारी थी खाने की, मैंने कहा चलो भला खा के देखते हैं क्या होता है। बस जो एक ही मुंह में रखा था ना वो नीचे नहीं गया कोई भी, उसका इतना अजीबो गरीब सा जायका था सर आटे का। मैंने बड़ी कोशिश की कि चलो यार जो रखा है वो तो कम अज कम नीचे उतर जाए ना, नहीं उतरा। मेरी आंखों में पानी आ गया, कह की कैफियत बन गई, आटा नहीं नीचे गया कोई भी। रीना फरमाते हजरत बड़े मजे से खा रहे थे, मैं बड़ा हैरान हुआ। कहते मैंने दिल्ली में सोचा यार भला थोड़ी सी मेहनत फरमाते तो इसको गूंद देते, थोड़ी सी और मेहनत फरमाते तो तंदूर में आग लगा लेते, थोड़ी सी और मेहनत फरमाते तो उसके पेड़े बना लेते, रोटी बना लेते, रोटी लगा के खाते। फिर दिल में ख्याल है शायद हजरत के घर में आटा गूंदने के लिए बर्तन ही ना हो, देखा तो बर्तन भी थे, शायद तंदूर ना हो, देखा तंदूर भी था, शायद लकड़ियां ना हो, देखा लकड़ियां भी थी। अब ज्यादा हैरान की। कहते मैं तो गए सीखने था ना, चलो अल्लाह के वली की बारगाह में जा रहा हूँ, कुछ सीखूंगा जाके। कहते मैंने हजरत से यही सवाल कर दिया जो दिल में खुद से किया था। तो कहते हजरत ने मुझे जवाब क्या दिया, आप फरमाने लगे यार आटा इसलिए नहीं गूंदा कि अगर गूंदता तो उसमें वक्त लगना था, तंदूर में आग इसलिए नहीं लगाई अगर लगाता तो उसमें भी वक्त लगना था, पेड़े इसलिए नहीं बनाए अगर बनाता तो उसमें भी वक्त लगना था, रोटियां इसलिए नहीं लगाई अगर लगाता तो उसमें भी वक्त लगना था, और अगर रोटी बना लेता तो उसे खाते हुए चबाते हुए निकलते हुए भी वक्त लगना था। मैंने पानी में आटा घोल के इसलिए खा लिया है जितना ज्यादा वक्त बचेगा ना मैं अल्लाह और अल्लाह के रसूल को और याद कर लूंगा। आज हजरत जी देखो तो सही हमारी क्या कैफियत है, सारा सारा दिन हजरत हम वेले मसरूफ है यार, वेले मसरूफ है हम सारे, लेकिन हम याद नहीं करते कोई भी। और देखो हजरत एक वो भी दौर था जब हमारे इस्लाम रोटी भी नहीं खाया करते थे, सिर्फ इसलिए जो वक्त बचेगा अपने महबूब को और याद करेंगे। याद करो अल्लाह आपके इस रंग को कबूल फरमाए, उतनी याद करो, खूब याद करो, खूब हुज़ूर नबी अलैहिस्सलाम पे दुरूद पाक पढ़ा करो, भेजते रहा करो। मेरे बुजुर्ग थे, अपना अपना अंदाज होता है क्योंकि हजरत ये टेलीफोन का दौर है, हर बंदे के हाथ में टेलीफोन है। जो हजरत का दौर था वो खत व किताबत का दौर हुआ करता था, तो आपने फिर अपने दौर के हिसाब से मिसाल दी। आप फरमाया करते थे यार रोज चार पांच चिट्ठियां मदीना पाक भेजिया कर, हाँ किसी का जवाब आएगा ही नहीं। अब फरमाते थे रोज भेजिया कर किसी का जवाब, और क्यों हजरत किसी वाली बात कितने आ गई, वहां तो चिट्ठी जाते जवाब आ भी जाता है हजरत। हैं हमारे एक बहुत बड़े बुजुर्ग हुए हजरत शेख अबुल खैर अक्ते अलैहि रहमत, आप फरमाते मुझे हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने मदीना पाक बुलाया है। और पुत्र ये लफ्ज रखने हैं यार, कल मैं का सरिया बड़ी गर्दनों में आता जा रहा है। हम तो भाई रोज बैठक बैठक घूमने वाले लोग हैं, हर रोज नई नई बोलियां सुनते हैं, जो मिलता है यही सुनाता है। नहीं असि हर साल उत्थे ही होने, मैं गल करने वाली कर भाई वो ना हो तू इतने ना आए तू उ क्यों होना है। हैं हाँ जी अगर हुजूर वो जो ना थे तो कुछ ना था, वो जो ना हो तो कुछ ना हो, है हो ना ये फूल तो बुलबुल का तरन्नुम भी ना हो, चमने दहर में कलियों का तबस्सुम भी ना हो, तू उठे किवें हो गया मियां, अगर वो वहां ना हो तो तू यहां भी ना हो कोई। कभी भी ये नहीं कहना जी मैं उठे ही ना, बल्कि क्या कहना है ओनु हर साल बुला लेंदे ने आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। ये ना बोलो यार मैं हर साल ही उठे ना, तू कौन ना मियां हर साल उठे ना, नहीं बल्कि ये कहा करो। और कुरान भी यही कहता है ज़ालिका फ़ज़लुल्लाह युतीही मन यशा, भाई खुद जाया जाता है वहां, अगर मदीना पाक खुद जाया जाता तो सारे चले जाते हैं हजरत जी, नहीं वो ही जाता है भाई जिसको वो बुलाते हैं। इसलिए फिक्र ना बोला करो जी मैं उतरी ना, नहीं बल्कि ये कहा करो मुझे बुला लेते हैं हजरत जी, और जो नहीं ना जा सका आप भी अर्जी पेश कर दो हजूर मैनू भी बुला लो, बाकी बुलाना फिर उनका काम है हजरत जी, पैसे कहाँ से आएंगे तमाम कहाँ से होगा ये तेरी फिक्र नहीं है, ये बुलाने वाले की शान बहुत है हजरत, वो बुला लेंगे तुझे। और मैं आपसे कहूंगा पुत्र आज झूठ बोलने हो तो जितने मर्जी बोल लो, हकीकत ये है कि आज हम रूहानी तौर पर हुजूर नबी अलैहिस्सलाम से बहुत दूर चले गए, वो मोहब्बतें वो अकीदतें दिन ब दिन कम से कम तर होती जा रही, नहीं इनको बढ़ाओ हजरत। आज इसे पूछो ना नहीं हजरत जी जड़ा वाला तो मदीना पाक बहुत दूर है, मैं कहता हूँ चल मैं तेरी मान लेता हूँ कि ठीक है जी जड़ा वाला से मदीना दूर है, फिर तो मेरी भी तो मान ले कि मदीना पाक से जड़ा वाला दूर नहीं है, है? हमने तेरी मान ली ठीक है भाई मान लेते हैं कि जड़ा वाला से मदीना दूर, तू तो मेरी मान लेना यार कि मदीना पाक से जड़ा वाला दूर नहीं है। तो सुना यार तेरी आवाज़ जैसी भी है
अल्लाह ने हुजूर के मुबारक कानों को बहुत ताकत अनायत कर रखी है। ये तो हुजूर की शान है, अगर आप मस्जिद नबवी में बैठे हो तो पहले आसमान का दरवाजा खुले तो आप वहां बैठे सुन लेते हैं उसकी आवाजें। क्या जड़ा वाला ज्यादा दूर है? रोया करो ये जितने बच्चे मुझे जी मेरे लिए दुआ करना, पुत्र मैं की क्या पिद्दी का शोरबा, मैंने क्या दुआ करनी है किसी के लिए? नहीं तो मुझे कह रहे थे ये सारा कुछ हुजूर को कहा, हुजूर की बारगाह में। अब सुनो फिर हुजूर किस तरह अता फरमाते हैं। हजरत शेख अबुल खैरत रहमा फरमाते हैं मुझे हुजूर नबी रही सलातुल्लाह ने मदीना पाक बुलाया, कहते मैं गया बारगाह मुस्तफ़ा रही सलातुल्लाह में जाके सलाम पेश किया और मैं कहूँगा ओए सुनियो दुआ करो सानू मदीना जाने ही आज। हाँ जी पुत्र मैं दुआ करूँगा अल्लाह हमें मदीना जाना ही आ जाए, मदीना पाक जाना कोई सूखा काम नहीं है, अरे सर का मौका है वो जाने वाले हैं, बड़ा ध्यान रखना है। स्पेशल अदर जी जो हमारी ये यूथ को एक नई बीमारी लगी है ना सेल्फीज़म, इसने बड़ी तबाहियाँ की हैं। मैंने अपनी गुनागार आँखों से लोगों को देखा है कि जालियों के सामने भी इतनी जसारत, जालियों के सामने भी इतनी हिम्मत कि वहाँ हुजूर की जालियों को कंड करके सिर्फ फेसबुक पे तस्वीर चढ़ाने के लिए मेरी मैं भी मदीना गया हूँ, लोग तस्वीरें खींच रहे होते हैं, वह गुंबद खजरा को पुष्ट करके बच्चे मैंने देखा तस्वीरें खींच लेते हैं। और पुत्र इससे बचो यार, ये जो सेल्फियाँ ना, मैं सिर्फ इसलिए बच्चों को मना नहीं करता कि यार दिल ना टूट जाए किसी का, हकीकत बात है पुत्र हम ये बुत तराशते हैं। अब जितनी ये तस्वीरें खींची गई हैं ना क्या होना है, ये फेसबुक पर चढ़नी है, जितनी हजरत है ना चलाइए, हजरत इसको ना चलाएं, इसने सारी रूहानियत का बेड़ा गर्क कर देना। और क्योंकि इसने जिस तरफ से गुजरना है बात किसी ने भी नहीं सुनी, सब ने ऊपर देखना शुरू कर देना, इसलिए इसको नीचे रखी है। ये अब तस्वीरें हमने खींची हैं ना तो क्या होना है, ये फेसबुक पे चढ़ देंगी, फिर एक नई बीमारी शुरू हो जानी। क्या थोड़ी देर बाद मैंने खोल के देखने भला किन्ने के लाए कोई नहीं, थोड़ी देर बाद मैंने खोल के चेक करना भला किन्ने की कमेंट्स किए ने, गोली मारो यार। मैं कहता हूँ आपने एक तस्वीर अपलोड की, पूरे चढ़ा वाले ने आपको लाइक दे दिया, तो क्या हुआ उसे? कुछ भी नहीं होना, वो चलिया कोई इंदा काम कर कोई कदा लाइक मदीने पाक च मिल जाए हैं, पूरा जड़ा वाला तुझे लाइक दे दे तो कोई जो तू है तूने वही रहना, जब वहां से लाइक मिलता है ना तो तब भी सैयद अली बिन उस्मान हजवेरी दाता साहब बनते हैं। हाँ जी हाँ जी, जब वहां से लाइक मिलता है तो बाबा फरीद मसूदुद्दीन गंजे शक्कर बन जाते हैं, जब वहां से लाइक मिलता है तो गरीब नवाज बनते हैं हजरत जी। इसलिए पुत्र इस काम से निकलो, और अल्लाह का शुक्र है मैं फिर कहूंगा अपने बुजुर्गों को पढ़ो हजरत, हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भाई मादर ज़ात वली हैं, हसनी हुसैनी फैज का हसीन इम्तियाज है आप। जरा मेरे पास इतना, मैंने कहा ना मैंने चार पांच टॉपिक समेटने हैं हजरत जी, ये मेरे सामने भी ये शीशा पड़ा हुआ है, लिखा है कि हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास ना एक शीशा था चीनी आईना, और आईना देखना सुन्नत है लेकिन हजरत जी हर वक्त देखते रहना भी सुन्नत नहीं है। और मैं आप सबसे कहूंगा हजरत शीशे के धोखे में ना हो, ये शीशा वेस्टकोट दिखाता है, नीचे पहना हुआ सूट दिखाता है, जाओ वो शीशा ढूंढ के लाओ जो अंदर दिखाई दे, ये झूठ बोलता है शीशा हजरत जी, ये शीशा झूठ बोलता है हजरत जी, वो शीशा ढूंढ के लाओ जो अंदर दिखाई दे, ये तो झूठ बोलता है शीशा हजरत, इसलिए वो पाक लोग इसके धोखे में नहीं आए कभी भी। देखना सुनना थे महबूब ने देखा, वो भी देखते थे बाकायदा दुआ भी, अल्लाहुम्मा अंता हसन तकल की बात सिन खुलू की। वो लिखा है एक दिन खादिम सफाई कर रहा था तो सफाई करते करते ना उसे घिर के शीशा टूट गया हजरत जी। अब ये 2021 तो नहीं 2020 तो नहीं ना कि बाजार में शीशे शीशे पड़े हुए, तब हाथों से चीजें बनती थी, चीजें थी लेकिन कामयाब थी इतनी, अब चीजें आम हो गई इतनी आम नहीं होती थी हजरत, उसे गिर के ना टूट गया। वो बड़ा घबराया, हुजूरों से पा कर दी अल्लाह ताला ने जब शीशा मांगा तो क्या जवाब, लेकिन कुर्बान जाऊं आस्ताना गौसे आज़म पे हैं, वो तो मुबारक आस्ताना, चोर भी चोरी करने आए तो जाते हुए कुतुब बन के जाता है। अब दो ढाई खादिम इसके दिन में कई बार हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की निगाह मुबारक पड़ती थी, जो दिन में कई बार हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़ियारत करता था, फिर उसके मकामात उसके मदारज का क्या आलम होगा हजरत जी। वो लिखा है कि जब हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने वुज़ू फरमा दिया ना और आपने उसे आयना तलब किया, और भाई शीशा ले आ है, तो अब वो ये नहीं कहता कि हुजूर मुझसे गिर के टूट गए, वो क्या अर्ज करता है, अज़कला आयना चीनी शिकिस्त, हुजूर मैं नहीं तोड़ा कला इसी से टूट गया,
हैं दरमियान में अल्लाह पाक को ले आया, अपना अपना नाम ही नहीं आने दिया। अर्ज करता है अज कजा आए ना चीनी शिकिश, हुजूर मैंने नहीं तोड़ा, कजा आई थी टूट गया। लिखा हुजूर को सियादम रजी अल्लाह तआला ने इतने खुश हुए, इतने खुश हुए, आपने फिर फौर मिसरा मिलाया। वो अर्ज करता है अल कजा आए ना चीनी शिकिश, आपने फरमा खूब शुद्ध असबाब खुद बीनी शिकिश, चंगा आया टूट गया है, ना वेखांगे ना अपना भी याद आएगा, हूं यार नू याद करांगे। लेकिन जी हम फंसते जा रहे हैं आईने में, हम आईने के धोखे में आ रहे हैं ना जी, इस आईने के धोखे में ना आ रहे हैं, बल्कि हर वक्त यही तवज्जो रखो हुजूर राजी हो जाए। हमें आदतें पड़ गई हैं जी, तू मैनू चंगा कह, मैं तेनू चंगा कह, छोड़ो यार, बस कोशिश करो कि हुजूर नबी अलैहिस्सलाम हमसे राजी हो जाए, इसमें ना फंसो। मेरे पास जरिए इतनी तस्वीरें हैं और मैं आपको बता नहीं सकता किस किस के साथ है, मैंने बच्चों को सख्ती से मना किया हुआ है, और भाई मैंने इस पास में पाई हुआ है, एक भी चढ़ गई तो मेरा ही दिल करना देखा भला किने किने की लिख गया चले। नहीं यार बस इतना ही है, हुजूर राजी हो जाए यार, अल्लाह पाक राजी हो जाए, अल्लाह पाक जो है ना राजी हो जाए। तो हजरत शेख अबुल खैर रखते रहमा फरमाते हैं मुझे हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने बुलाया, मैंने सलाम अर्ज किया और कहते मैं 5 दिन मदीना पाक में रहा, कहते कुछ खाने को नहीं मिला। अल्लाह ये भी एक अजीब सी बात है, अल्लाह मदीना पाक तो वो खिता है कुर्बान जाऊँ, वहाँ तो पता नहीं किस किस को क्या क्या मिलता है। मैं अपनी बात अक्सर बच्चों को सुनाया करता हूँ, है जी, मैं जब पहली बार मुझे नबी अलैहिस्सलाम ने बुलाया ना, है जी, तो हम बैठे हुए थे अंदर ही मस्जिद नबी शरीफ, मेरे साथ काफ़ी अहबाब थे, कुछ पाकिस्तान से गए थे, कुछ वहाँ से थे, वो सारे बैठे आपस में ना गुफ्त, मैं ज़रा साइड पर बैठा कुरान शरीफ की तिलावत कर रहा था। और ये भी बात याद रखनी है जी, अल्लाह पाक मदीना पाक बुलाए ना तो खुदा का वास्ता जी होटल का खता छड़ छिड़िए, हाँ होटल नहीं बोलता वक्त, होटल उदू जाना कि तू बस हो जाए, बाकी नबी अलैहिस्सलाम जी बारगाह चादर लेने, कुछ ना कुछ पढ़ो उत्ते बहो, ये अल्लाह के बंदे हो, ये मौका बार बार मिलता है। 70,000 फरिश्ते सुबह, 70,000 फरिश्ते शाम, और जो एक बार आया उसने दूसरी बार आना कोई नहीं है। साढ़े पाकिस्तानी तो होटल की जान ही नहीं छड़ते जाके, नहीं वक्त गुजारना है हुजूर नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में, ठीक है जी। वहाँ मैं बैठा ना कुरान पाक पढ़ रहा था, एक अरबी वजाकता का बंदा, ठीक है जी, अरबी उर्दू बोले तो पता चल जाता कि अरबी उर्दू बोल रहे हैं, उसका लहजा बता दे, लेकिन कमाल अरबी उर्दू में लहजा, पहले मेरे कंधे पे हाथ आया फिर अस्सलाम वालेकुम आया, मैंने पीछे देखा एक बंदा खड़ा है अरबी वजाकता, और मेरे आगे एक बर्तन बढ़ा के ना मुझे कहने लगे हजरत ये आपके लिए दाल आई है, तो स्माइल थी बड़ी चेहरे पर, मैंने भी स्माइल देखे उसकी, मैं हजूर आप खता पे हैं दाल मेरे लिए नहीं है, वो आगे फिर मुझे स्माइल पास करके कहते हैं हजरत हमें कभी खता नहीं लगी, दाल आप ही के लिए आई है। अब लड़ाई तो थी नहीं हजरत, मैंने पकड़ के दाल का बर्तन रख लिया, मैंने वो कुरान पाक की तिलावत ख़त्म की, क्योंकि दाल गर्म गर्म थी, कुरान पाक अलमारी में रखा, साजो हबाब तो था कि दोपहर का वक्त है, अब चल के बाहर एक और सालन लेती हैं रोटियाँ लेके थे खाना खाते हैं, मैं जाके उनके बैठ गया और मैंने उनके दरमियान में ना वो बर्तन रखा दाल का, मैंने कहा जी दाल आ गई है तो आप बाजार से एक और सालन लेती हैं रोटियां लेके दाल खाती हैं। उन्हीं अहबाब में बैठे हुए मेरे साथ आए दोस्त, कहने लगे हजरत दाल आ भी गई है, नहीं क्यों क्या हुआ है, वो कहने लगे मैं भी बैठा यहाँ दिल में ख्याल कर रहा था यार जब से आया हूँ दावतों का सिलसिला चल रहा है, गोश्त ही खा रहा हूँ, कहीं से दाल मिल जाए ना, हजरत रंग है मदीना पाक अजब रंग पर है बहारे मदीना, ये सब जन्नतें हैं निसारे मदीना, मुबारक रहे अंदलीबो तुम्हें गुल, हमें गुल से बेहतर है खारे मदीना। लेकिन बेटा मैं एक बात आपको जाते जाते कह जाऊंगा, ठीक है जी, अगर आपका भी वहां जाके दाल या हलवा खाने को दिल कर पड़े ना तो बाहर से 7 रियाल का लेके खा लेना, लेकिन हुजूर की बारगाह से दाल या हलवा ना मांगना, हाँ जी बहुत बड़ी बारगाह है जी, अगर मांगना हो ना तो यही मांगना जो हमारे इमाम ने मांगा था, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने, बहुत बड़ी बार गए ये काम बाहर से लेके खा लेना साथ, तब मांगना मिल ना रहा हो या आपकी जेब में पैसे ना हो फिर मांग लेना जा, लेकिन अगर सारा कुछ है तो फिर नहीं काम करना। हमारे सुनी बड़ी इस तरह की बातें सुनाती हैं आके, अजी मैं उससे बैठा हाँ तो मेरा दिल हलवा खाते, मैं पहले तो अपने दिल का इलाज करा जाके, हुजूर की बारगाह में बैठ के तुझे हलवा याद था,
नहीं नहीं अपने दिल का इलाज करवा कहीं से जाके मियां, पहले इतनी बड़ी बारगाह में बैठ के तुझे हलवा याद था है? जा इसका ट्रीटमेंट करवा किसी बाबे से जाके है जी। अगर दिल करे ना पुत्र, ये बड़ी हमारा काम है आपकी सलाह फरमाना, हमारी बड़ों ने की है, कभी इस तरह का काम ना करना। वहां बाहर जाके छेरे हाल की दाल लेके खा लेना, जेब में पैसे नहीं। हमारे सुनी बड़ी इस तरह की बातें सुनाते हैं आके, ना पुत्र बहुत बड़ी बारगाह वाले इमाम ने, जो हमारे इमाम ने मांगा, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे है चमकाने वाले। हजरत शेख अबुल खैर अकेले रहमत फरमाते हैं, मुझे 5 दिन वहां गुजर गए, कुछ खाने को नहीं मिला। लेकिन हजरत जी हमारी तरह के लोग नहीं थे, कच्चे पक्के वाला काम, वो पक्के थे हजरत जी है। फरमाते मैं कोई नहीं इधर उधर गया है, कहते मैं सीधा नबी इस्लाम की बारगाह में हाजिर हुआ और वो जाके अर्ज की महबूब आपका मेहमान हूँ और 5 दिन का भूखा हूँ। कहते ये अर्जी डाल के ना मैं हुजूर नबी अलैहिस्सलाम के मिंबर शरीफ के पीछे जाके सो गया। कहते जब सोया ना तो ख्वाब में क्या देखता हूँ कि सोया हूँ, और कहते ख्वाब में ना आके मुझे हजरत मौला अली मुश्किल कुशा रदी अल्लाह ताला ने जगाया है और जगा के मुझे फरमाने लगे अबुल खैर तू सोया है, देख हुजूर नबी अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए। कहते मैं हाजिर खिदमत हुआ तो क्या देखता हूँ कि दाई जानी जनाब सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह ताला ने बैठे हैं, और मैं एक बात कहा करूँ, एक कुत्ता भौंका था ना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह ताला ने, मैं उसको कहता हूँ तू कुत्ते भौंक है, वो देख वो कुरान में भी साथ, वो मिजार में भी साथ, वो ख्वाब में भी साथ है। तू तेरा जरा काम है तू कर बैग है, वो कुरान में भी साथ, वो मिजार में भी साथ, वो ख्वाबों में भी साथ है। कहते देखा तो भाई जानी हजरत सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु हाजिर खिदमत। कहते मैंने ख्वाब में हुजूर नबी अलैहिस्सलाम की मुबारक पेशानी को चूमा, तो कहते ख्वाब ही में ना हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने मुझे इरशाद फरमाया, आपने फरमाया अबुल खैर तुम्हारा मेहमान है और 5 दिन का भूखा है, ये ले फिर रोटी खा है। कहते ख्वाब में हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने मुझे रोटी इनायत फरमाई, कहते रोटियां पहले भी बड़ी खाई, रोटियां बाद में भी बड़ी खाई, लेकिन आप फरमाते उस जैसी रोटी फिर कभी नहीं खाई मैं। कहते क्योंकि हुजूर नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में बैठा मैं खा रहा था, कहते बड़ी नफासत से मैंने तोड़ तोड़ के रोटी खाई। कहते मुझे याद है मैंने आधी रोटी खाई थी, ठीक है जी, आधी रोटी मैंने खा ली, कहते आधी रोटी मेरे अभी हाथ में थी, मैं खा रहा था बैठा, तो क्या हुआ, कहते मैं बेदार हो गया, कहते आंख खुल गई मेरी है, सपने दे विच मिलिया माही है, ते गल विच पा लिया बाहां, दर्दी मारी अख ना खोला किते फिर विछड़ ना जावा है, लेकिन विछड़ना ते है ना रही है। कहते हैं मेरी आंख खुल, आधी खाई थी मेरी आंख खुल गई, लेकिन कहते कुर्बान जाऊं उनकी करम नवाजियों पर। कहते आंख तो खुल गई लेकिन आंख खुलने के बाद भी आधी हाथी में थी है, कहते आंख तो खुल गई लेकिन आधी हाथी में थी है। और फरमाते दूसरा करम ये था, कहते जो आधी हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने अपने पास बिठा के खिलाई थी उसका भी जायका मुंह में मौजूद था है। यामी तो नहीं आला हजरत ने कहा, आप फरमाते हैं कौन देता है देने को मुंह चाहिए, हाँ जी कौन देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी है। असाए कलीम अजदहाए गजब था, गिरों का सहारा असाए मुहम्मद है। और अच्छा ये तो ये हजरत इंसान है ना, अब मैं उससे भी नीचे आपको लेके जाता हूँ कि देखो हुजूर नबी अलैहिस्सलाम का करम कहाँ कहाँ नहीं बरसता हजरत जी, बात सिर्फ इकबाल वाली हुई है, हम तो मायल ब करम है कोई साहिल ही नहीं है, कोई साहिल ही नहीं है। कोई कहना मैं कैनेडा ले जाओ, कोई कहना मैं आस्ट्रेलिया भेज छोड़ो, कोई है ही नहीं जिसको मदीना जाने का भी शौक हो। हकीकत है भाई, मैं इतनी दूर से कोई खुशामदे करने तो नहीं आया आपकी, हम तो बैठे हैं चलो खोलते हैं, हो सकता है को माफी मिल जाए सबको ये, और कोशिश करो जी खुशामदों वाले रजिस्टर बंद कर दो, अब वो अपनी अपनी गलतियां देखते हैं, हमारी गलतियां हमें यहाँ ला के खड़ा कर दिया कि आज एटमी ताकत होने के बावजूद भी फ्रांसी कुत्तों की इतनी हिम्मत के हजूर के खिलाफ भौंकते हैं, मर गए हम सारे, लेकिन उनको पता है कि इन तेलों में तेल कोई नहीं है, हकीकत है। हाँ मैं जहाँ कहीं भी जाता हूँ ना, जब बच्चे दुरूद नहीं ना पढ़ते, मैं कहता हूँ पुत्र तुम्हारा ये दुरूद ना पढ़ना, तुम्हें क्या पता तुम पे क्या क्या कयामत ढा गए, आपको क्या पता है, यहाँ कोई जसूस नहीं बैठा किसी एजेंसी का। हाँ हजरत जी आपकी हर महफल को रिकॉर्ड किया जा रहा है और फिर रिपोर्टें भेजते हैं वहाँ, ये मुसलमान की कैफियत है, मुसलमानों का क्या रंग है, मुसलमानों का क्या अंदाज है, इसलिए हजरत जी अब वक्त है जागने का, हम तो बहुत आगे
आगे आ गए। इकबाल इससे बड़ी पीछे के सच बोल गए थे। इकबाल क्या कहते हैं, आप फरमाते ना वो इश्क में रही गर्मियां, ना वो हुस्न में रही शोखियां, ना वो गजनवी में तड़प रही, ना वो खुम हज़ुल्फ़े अय्याज़ में है। अब का ये हमारे बुजुर्ग हैं, तुबला मंजूर अहमद शाह साहब रहमतुल्लाहि तआला अलैह, साहिबाल जामिया फरीदिया, हजरत की मशहूर ज़माना किताब है मदीनतुर रसूल अलैहि सलातुल सलाम, बड़ी खूबसूरत किताब है हजरत। क्योंकि बिल्ला शाह साहब ने बड़ा वक्त गुजारा है मदीना पाक में, ना बड़ा आपने वक्त गुजारा है मदीना पाक में, तो आपने बड़ी आप फरमाते हैं हज कर लिया और फिर मदीना पाक बुलाए गए हैं। हाजी आओ शहनशाह का रोज़ा देखो, काबा तो देख चुके अब काबे का काबा देखो। कहते हैं मदीना पाक हम जिस होटल में ठहरे ना, कहते उस होटल में हमारे कमरे में एक हजरत ठहरे हुए थे पाकिस्तान से तशरीफ लाए, जो कि एक सियासी शख्सियत थी, ठीक है, क्योंकि हजरत ने उनका नाम नहीं लिखा वो कौन थे, ठीक है। कहते हुआ क्या, कहते हम दोपहर का खाना खा रहे थे बैठे और हमारे होटल के कमरे का दरवाज़ा खुला हुआ था, तो कहते हुआ क्या, हमारे कमरे में मदीना तैयबा की एक बिल्ली आ गई है। और हजरत बिल्ली क्या होती है, वही जाने जिसने इश्क किया हो, हमारी जाने बला। मैंने पढ़ा है कि एक दफ़ा ना हुजूर की से जमात अली शाह रहमतुल्लाहि तआला अलैह, आपने अपने साहबजादा साहब को बुलाया और बुला के फरमाया भाई बात यह है कि ताज़ा बर्तन लेके आओ, एक बिल्कुल कोरे बर्तन लाओ और छोटा गोश्त बनवाओ, ठीक है जी, और उसमें मिर्च नहीं डालनी, सिर्फ उसको ज़रा नरम करना है थोड़ा सा। वो कहते जी मैंने इसकी हुजूर खैर, फरमाने लगे भी आज मदीना पाक के दरवेशों की दावत है। कहते बर्तन आ गए, गोश्त, बंदा कोई नहीं आया जमात मंजिल में। कहते हम नेर्ज की हुजूर आपने फरमाया था मदीना पाक के दरवेशों की दावत है, आया तो कोई नहीं। तो कहते हैं फरमाने लगे ये दरवेश आएंगे नहीं, तुम्हें खुद ही जाना पड़ेगा गोश्त लेके। कहते हम नेर्ज की हुजूर ये कौन से दरवेश हैं जो आएंगे नहीं, तो रो के फरमाने लगे मैंने आज मदीना पाक के कुत्तों की दावत की है। ये इश्क है, इश्क फिर बंदे को बड़े बड़े रंग अता करता है, बड़े बड़े रंग देता है। कहते वो बिल्ली अंदर आ गई, हमने बड़ी मोहब्बत का इजहार किया, भाई शहर महबूब की बिल्ली है। कहते उस वक्त तो कुछ खास नहीं था, जो हमारे पास था ना रोटी, कहते हमने बिल्ली को हुई पेश कर दी। कहते उस बिल्ली की भी करम नवाजी, उसने उस रोटी को कबूल कर दिया। कहते अगले दिन फिर आई, तीसरे दिन फिर आई, चौथे दिन फिर आई, पाँचवें दिन फिर आई, छठे दिन फिर आई। कहते मोहब्बत इतनी बड़ी कि वो जो सियासी शख्सियत आई थी ना, उन्होंने दिल ही दिल में फैसला कर लिया कि बिल्ली पाकिस्तान लेके जानी है। सऊदी हुकूमत से इजाज़त ली, बी आई ए से कागजी कार्रवाई मुकम्मल करवाई, आर्डर पे उसके लिए बड़ा ज़बरदस्त पिंजरा बनवाया। अब जिस दिन सुबह पाकिस्तान रवानगी थी ना, रात के वक्त जब सोए, यानी सुबह सलाम पेश करके निकल जाऊँगा पाकिस्तान, फ्लाइट थी, जब रात को सोए तो नसीब जाग गए, ये दो आँखें बंद हुई अंदर की खुल गई हैं, और ख्वाब में क्या देखते हैं कि महबूब अलैहिस्सलाम की बारगाह में आ रहा है। हुज़ूर नबी अलैहिस्सलाम ने जो इरशाद फरमाया उसका मफहूम अर्ज़ कर रहा हूँ। हुज़ूर नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया हाजी जिस तरह तू खैर से आया था अल्लाह तुझे ले भी जाए, हाँ बस इतना काम करना हमारी बिल्ली ना लेके जाना है। बिल्ली है, लेकिन इमाम आले सुन्नत क्या फरमाते हैं, उम्मती जो करे फरियाद हाले जार में, बिल्ली नहीं उम्मती है, उम्मती जो करे फरियाद हाले जार में, मुमकिन नहीं खैरुल बशर को खबर ना हो। कहते हुजूर फरमाने लगे हाजी ना बस हमारी बिल्ली ना लेके जाना। वो लिखा है कि हाजी वो लिखते हैं किबला मंजूर शाह साहब कि वो उस सियासी शख्सियत ने ना ख्वाबी हुजूर नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज की हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे इजाज़त मरहमत फरमा दे कि मैं बिल्ली ले जाऊं। तो आगे से हुजूर नबी अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं हाजी तुझे किस तरह इजाज़त दूं कि तू बिल्ली ले जाए। चार रातें गुजर गई, बिल्ली सारी रात बाहर बैठी रोती रहती है और साथ हल करती रहती है हुजूर करम फरमाओ मदीना चढ़ोन लगा जे ऐ चले हो। वो बिल्लियाँ रोई तो इतना नवाजती, हम रोएंगे तो नहीं नवाजेंगे, लेकिन सच बताना हम रोते हैं, छोड़ दिया हमने रोना, हमने यही तो हुआ कि तेरे को बड़ी दाढ़ी वाला आ गया बहकाओ, नहीं जी बड़ी दूर है ये है, वो नहीं है दूर यार, नहीं दूर यार, नहीं तू सुना हुजूर नबी अलैहिस्सलाम अपने कम तू दस उन्होंने दुख अपने सुनेंगे तेरी गल नहीं। हाँ हजरत मैं तो अब यही मिशन लेके निकला हूँ, तकरीरें हमें भी बड़ी आती हैं हजरत, लेकिन छोड़ दी हमने सारी ये बदल, अब यही कोशिश है
ये जो हुजूर और उम्मत में रिश्ता टूट गया ना इधर, ये रिश्ता फिर जुड़ जाए इधर, ये जो बच्चों ने रोना छोड़ दिया, ये बच्चे फिर हुजूर नबी अलैहिस्सलाम को याद करके आंसू बहाया करें, रोया करो इधर, ठीक है? सुनते हैं हुजूर नबी अलैहिस्सलाम, सुनते हैं। और बस मैं आखिर दो बातें करके मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा, मेरा वक्त जो है वो तकरीबन पूरा होने को है। ये सिर्फ आपको मिसालें दे रहा हूँ ताकि हो सकता है किसी अंदर दिया जाल उठे रहेगी। पुत्र स्पेशली जितने जवान बच्चे हैं, मुझे पता है हम बड़े मुश्किल तरीन दौर से गुजर रहे हैं, जिस दौर को मैं कहूँगा नंगा दौर, जिना का दौर, बेहूदगी का दौर, फाशी का दौर। हर बंदे के हाथ में मोबाइल है और इससे खतरनाक चीज़ मेरे ख्याल में कोई भी नहीं है। इसने दूरियों को ख़त्म कर दिया, ठीक है जी। बड़ा मुश्किल नज़र आता है यूथ के लिए बचना, लेकिन पुत्र मैं यहाँ भी आपको यही राह दिखाऊंगा, नहीं बचा जाता जो हुज़ूर दी बारगाह शुरू हो यार, हाँ यार नहीं बचा जाता तो हुज़ूर दी बारगाह शुरू, हुज़ूर बचा लो, हुज़ूर को नजर करम फरमाओ, जवानी बेदाग रहे, रोया करो पुत्र, बचा लेंगे वो, हाँ जी ना छोड़ो रोना। जिस मामले में फंसे हो हुज़ूर को याद करो, हुज़ूर काट लो, कट गए यार, कट दे भी नहीं, क्यों नहीं कट दे, सिर्फ हम रोते नहीं कोई भी। ये बड़ा खूबसूरत नाम है हजरत जी, हजरत बाबा जी शेर मोहम्मद शरकपुर शरीफ हजरत है। हजरत का एक मुरीद था जो किसी सिख औरत पे आशिक हो गया, ठीक है, और खुदा ने करम रखा के जिना से बचा रहा, मौका ही नहीं बना। एक दिन वो खड़ा था तो देखा सिख जो है ना वो सर पे गठरी उठाई कहीं जा रहा है। उसने पूछा खैर ते है सरदार जी? उन्हें कहा पीछे जाना पै गया, जो मैनू वापसी होनी है, दिल में कई लड्डू फूटे। उसने कहा लै भी कई सालों का मुंतजर था, आज मौका मिल गया है। उधर से भी पैगाम आया तू रात को आना, जब गांव सो गया ना तो जब गया ना तो क्या देखता है कि सिख दरवाज़ा खोल के अंदर जा रहा है, डर के भाग गया, लै तो वापस आ गया। अगले दिन फिर पैगाम आया, तू आया नहीं? उसने कहा मैंने कहाँ से आना था, मेरे से पहले वो आ गया था। उसने कहा वो तेरे अंदर का डर है, उसने जो मेरे से पहले नहीं आना। अगले दिन फिर गया, जाके देखता है कि सिख नंगी तलवार लेके ना छत पे पहरा दे रहा, फिर भाग गया। अगले दिन फिर पैगाम है तू आया नहीं? उसने कहा मैं आया था, मुझसे पहले सिख आ गया। उसने कहा वो तेरे अंदर का डर है, उसने जुम्मे से पहले नहीं आना, अब लास्ट नाइट है, इसके बाद नहीं मौका मिलेगा। लो जी वो थी जुमे रात की रात, पीरां दे महफल होंगी सी, क्या चलो महफल तू हो गया, जो होगी वेखी जाएगी, जाना उत्थे ही है जी। महफल हुई, लंगर खाता, आज सब तोते लेने लग गए, हाथ चूम ली, जो हमारा मिजाज है बुजुर्गों के वाले से, हैं जी। जब आके उसने हजरत का हाथ चूमा ना तो चूम के छुड़वाने लगा तो आपने हाथ पकड़ दिया और फरमाने लगे वो संगिया वो बाज आ जा, सानू किन्नी बारी सिख बनाने हैं जी, वो संगिया बाज आ जा, सानू सानू किन्नी बारी सिख बनाने, वो चलो ये तो शेर मोहम्मद का आलम है, तो फिर जो मोहम्मद है उनका क्या आलम होगा? लेकिन पुत्र पुकारो तो सही ना हुजूर, पुकारो तो सही, हुजूर नहीं बचा जाता पे बचा लो पुत्र, मैनू और कोई राणी जल पंडी दी, जो बाजारों के हालात हो गए पुत्र, घराजे वाड़ के तो बैठ नहीं सकते हैं, हैं जी। इन्होंने हालात मीडिया के जरिए इस तरह के पैदा किए कि हमारी बच्चियों को हमारे सामने नंगा कर दिया इन्होंने। और मैं कहता हूँ यार कैसा दौर आया है कि अपनी बच्चियों की पिंडलियां नहीं देखनी थी, लेकिन क्या करें यार, किसी आगे रोना रोई जा, एक ही तरीका पुत्र हुजूर की बारगाह में रोया करो, हुजूर बचा लो, बचा लेंगे, बचाते भी नहीं, ये रिश्ता ना टूटने देना, याद किया करो रोज नबी अलैहिस्सलाम को, ठीक है जी। बाकी मौजू बड़े से, लेकिन आपके अब अपने मामलात हैं, फिर इंशाल्लाह को मौका बनेगा। अल्लाह आप सबको सलामत रखे, मैं इसी पे अपनी बात को खत्म करता हूँ। जाग फकीरा जाग वेला सरगीदा, जाग फकीरा जाग वेला सरगीदा, खुलाई दरबार मुहम्मद अरबीदा है, ठीक है। जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का चांद, उस दिल अफरोज़ साथ पे लाखों सलाम, वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।